HIV जॉइंट्स क्रैकिंग। यदि किसी इंसान ने किसी अनजान व्यक्ति के साथ असुरक्षित जातीय संबंध या अनप्रोटेक्टेड सेक्स किया है और यदि उसके बाद उसको जोड़ों में आवाज़ आने की सिम्टम्स या लक्षण जॉइंट क्रैकिंग आता है, तो क्या हम ऐसा उसको कह सकते हैं कि HIV हुआ है? तो इसका जवाब है ना। हम किसी भी किस्म के लक्षण या सिम्टम्स के आधार पर HIV का निदान नहीं कर सकते। HIV का निदान करने के लिए करना पड़ता है विंडो पीरियड के बाद एक टेस्ट, और वह टेस्ट नेगेटिव आता है तो हम कह सकते हैं कि उस इंसान को HIV नहीं है, चाहे उसे कितने भी सिम्टम्स क्यों ना हो।